અમરેલીના પીપા ખાતે જી એચ સીએલ લિમિટેડ દ્વારા અનોખી પહેલ કરવામાં આવી છે પરિવહન માટે દોડાવશે ઇલેક્ટ્રિક ટ્રક ભારતીય ઔદ્યોગિક પ્રતિબદ્ધતા છે કે પર્યાવરણ જાળવણી અને રિન્યુએબલ એનર્જીના નવા વિકલ્પ શોધી તેના પર અમલીકરણ કરવું આવશ્યક બની ગયું છે વૈશ્વિક સમસ્યાને પહોંચી વળવા જી એચ સીએલ લિમિટેડ દ્વારા અનોખી પહેલ હાથ ધરવામાં આવી છે કંપનીના મેનેજમેન્ટ દ્વારા ગયા વર્ષે દસ ઇલેક્ટ્રિક ટ્રકનો પ્રાયોગિક ધોરણે ઉપયોગ કર્યો હતો જેને આગળ ધપાવવા કંપની દ્વારા वर्षे पांच नवी इलेक्ट्रिक ट्रको अनावरण अनावरण कार्यक्रम गुजरात प्रथम क्रम करना जो आज जो हमने जो व्हीकल्स इंट्रोड्यूस किया है पिपा पोर्ट में, आ, ये मिशन हम एक साल पहले हम स्टार्ट किया था एक साल पहले हमने दस गाड़ी लॉन्च किया इस रूट में आज पांच गाड़ी इंट्रोड्यूस करके टोटल हमारा फ्लीट पंद्रह गाड़ी हो गया है ये मिशन है जीरो नेट जीरो कार्बन का मिशन है क्योंकि हमको पोल्यूशन फ्री करना है और वो डीजल जलाने का नहीं है जो हमारा जो रीन्यूबल एनर्जी जो जनरेट होता है हिंदुस्तान में खास करके गुजरात में उसको हम उपयोग में ले सकता है और उसमें काफ़ी बेनिफिट है उसमें पोल्यूशन नहीं है चलाने में काफ़ी इजी है और जो हमारा जो गवर्नमेंट का जो मिशन है जो क्लाइमेट चेंज का जो भी मिशन दिया है नेट जीरो कार्बन उसमें भी हम सक्सेस करेंगे जो आज हाँ जो हमने पंद्रह गाड़ी जो किया है वो काफी सक्सेसफुल है अभी हमारा जो प्रयास है आने वाला दो साल में कम से कम फिफ्टी परसेंट जो कार्गो हम पेपर पोर्ट से उठा रहा है उसमें ईवी व्हीकल्स का थ्रू चलाएंगे और उसका साथ साथ में और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है चार्जिंग फैसिलिटीज़ क्योंकि गाड़ी चलाने के लिए 100 किलोमीटर का चार्जिंग फैसिलिटीज हमको डेवलप करना है जो हमने दो तीन जगह में हमने बीच में हमने डेवलप किया है और साथ साथ में हमारा सुत्रापा जो प्लांट के अंदर भी हमने या चार्जिंग स्टेशन हमने डेवलप किया है जो मेरे को पूरा पूरा विश्वास है आने वाला समय में दो साल के अंदर काफ़ी ट्रांसपोर्टर काफ़ी इन्वेस्टर्स इसमें जुड़ जाएंगे और ज्यादा गाड़ी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स लेंगे उनको दो तरीके से फायदा होगा चलाना में भी फायदा होगा और जो जो नेशन रेस्पॉन्सिबिलिटी है तो नेट कार्बन नेट कार्बन जीरो करने का उसमें भी उनका सहयोग रहेगा और मैं सब इंडस्ट्री को और ये मैन्युफैक्चरर जो भी आईपीएल कंपनी को और मीडिया और सब सबको मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ और खास करके पेपर फोर्ट को भी बहुत धन्यवाद देता हूँ वो लोग हमको बहुत सहयोग दिया है ये व्हीकल चलाने के लिए और लोडिंग करने के लिए मैं चाहूँगा ये आने वाला समय में काफी तेजी गति से चलेगा और रोड के ऊपर आपको काफी ये भी ट्रक्स मिलेंगे इस विश्वास का साथ में मैं सबको और एक बार धन्यवाद देता हूँ पूरा स्टेक होल्डर्स को गोल्डन एंटरप्राइजरेटर महर्षि આજે અમે અમારી પાંચ ઇવી વ્હીકલનું ઇનોગ્રેસન કર્યું છે પીપાઓ પોર્ટની અંદર આવનારા દિવસની અંદર આ પોલ્યુશનને લઈને જે જીએસસીએલ કંપનીએ એક પહેલેવું કામ કર્યું છે એને લઈને આજે અમે આ કામ કર્યું છે અને આવનારા દિવસની અંદર પોલ્યુશનની અંદર સારી આ વાતાવરણ સારું રહે એના માટેનું જબરદસ્ત કામ જીએસસીએલ કંપની કરતી રહેલી છે અને એની અંદર ફર્સ્ટ ગુજરાતની અંદર અને આ વિસ્તારની અંદર ઇવી વ્હીકલનું ઇન્ટ્રોડ્યુસ કર્યું છે